अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय चैनल फ्रेंड्स। आज हम आपके लिए जो वीडियो लेकर आए हैं इसमें हम आपको बताएंगे कि गाड़ी की जो फ्रंट डिस्क ब्रेक होती हैं कि जो कैलिपर होते हैं इनमें बहुत ज़्यादा शोर होता है। सबसे पहले इनकी आवाज़ जो है वो आपको सुनाते हैं, ज़रा गौर से आवाज़ सुनने की किस तरह की आवाज़ आती है। ये फ्रेंड्स आप चेक कर सकते हैं कि कैलिपर्स के जो बुश होते हैं, जो पिन्स होती हैं, ये जब लूज़ हो जाती हैं तो इस तरह की बहुत अजीब किस्म की और बहुत ख़तरनाक किस्म की आवाज़ आती है, जिससे हमें हर वक्त ये ख़तरा लाक होता है कि हमारे सस्पेंशन आर्म्स वगैरह जो हैं या सस्पेंशन के जितने भी पार्ट्स हैं इनमें कोई काम निकल आया है। और फ्रेंड्स कई दफ़ा तो ऐसे होता है कि हम सस्पेंशन के तमाम काम करवा लेते हैं लेकिन ये जो आवाज़ है फिर भी ख़त्म नहीं होती। तो फ्रेंड्स इस शोर को किस तरह से हमने ख़त्म करना है बग़ैर बुश लगवाए, बग़ैर पिने रिप्लेस किए, इस फॉल्ट को आज हम दूर करेंगे। और वो भी फ्रेंड्स बहुत ही दिलचस्प बात है, सिर्फ एक कोल्ड ड्रिंक की प्लास्टिक वाली जो बोतल है उसकी मदद से हम ये सारे फॉल्ट जो है इनको दूर करेंगे। तो फ्रेंड्स वीडियो बहुत ही दिलचस्प होने वाली है, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको समझ आ सके कि किस तरह आप एक कोल्ड ड्रिंक की खाली बोतल से ये तमाम फॉल्ट दूर कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि कैलिपर के ये 12 mm के बोल्ट्स हैं, इनको जल्दी से हमने लूज़ कर लिया है। इनको लूज़ करने के बाद बोल्ट्स को मुकम्मल तौर पर बाहर निकालेंगे और बोल्ट्स को बाहर निकालने के बाद जो हमारा कैलिपर का पिस्टन है उसको हमने स्क्रू ड्राइवर की मदद से थोड़ा रिवर्स करना है। रिवर्स करने के बाद इजीली हमने कैलिपर को बाहर निकाल लेना है। और कैलिपर को बाहर निकालने के बाद आपके साथ फिर शेयर करेंगे कि पिंस की क्या पोजीशन है। ये आप सामने देख भी सकते हैं पिंस कितनी ज़्यादा अंदर लूज़ हैं, राइट लेफ्ट कितना ज़्यादा मूव कर रही है। मज़ीद हम आपको इनको बाहर निकाल के भी चेक करवा देते हैं। ये आप देख सकते हैं पिंस की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है, बुश अंदर लूज़ हो चुके हैं। तो कई दफ़ा ऐसे होता है कि हम इनके नए बुश लगवा लेते हैं लेकिन नए बुश लगवाने के बाद भी मेटल टू मेटल कांटेक्ट होता है जिसकी वजह से ये फॉल्ट जो है जाता नहीं है। तो हमने इस फॉल्ट को किस तरह से दूर करना है वो भी एक कोल्ड ड्रिंक वाली बोतल से, वो आपके साथ इस वीडियो में शेयर करेंगे। ये फ्रेंड्स देख सकते हैं कि मैंने स्क्रू ड्राइवर की मदद से कैलिपर जो है इसका पिस्टन को रिवर्स किया। रिवर्स करने के बाद इसको बाहर निकालूंगा इस तरह से, और बाहर निकालने के बाद मज़ीद जो कंडीशन है वो जल्दी से आपके साथ शेयर करता हूँ। तो फ्रेंड्स जब तक मैं कंडीशन आपके साथ शेयर करता हूँ आप बेल आइकन को प्रेस कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि लेटेस्ट इस तरह की नॉलेजेबल और टेक्निकल वीडियोस जो हैं उनके नोटिफिकेशंस आप तक पहुँच सकें। ये आप देख सकते हैं ये इसमें 2 स्ट्रिप्स लगी होती हैं जो हमारी ब्रेक पैड्स जो हैं इनको ग्रिप करके रखती हैं ताकि ये खड्डों वगैरह में आवाज़ ना करें। ये आप देख सकते हैं इनमें भी कितनी ज़्यादा प्ले है, अप एंड डाउन ये भी मूव कर रहे हैं। जब गाड़ी खड्डे में लगती है तो बहुत ख़तरनाक किस्म की और बड़ी शदीद आवाज़ महसूस होती है जिससे हमें ऐसा महसूस होता है कि हमारे सस्पेंशन आर्म्स वगैरह में काम निकल आया है। हालांकि फ्रेंड्स ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सबसे पहले अगर इस तरह की आवाज़ आपकी गाड़ी में पैदा हो तो आप सिंपल ये वाला काम करें। ये आप देख सकते हैं पिंस की हालत कितनी ज़्यादा ख़राब है और बगैर हम बुश लगवाए, बगैर पिंस को रिप्लेस किए ये फॉल्ट आपको दूर करके बताएंगे। जल्दी से इस तरह से हम पिंस को बाहर निकाल लेंगे। निकालने के बाद इसकी प्रॉपर क्लीनिंग कर लेंगे। क्लीनिंग करने के बाद हम इस पे नेक्स्ट जो है वो प्रोसेस करेंगे। ये आप देख सकते हैं पिंस की हालत, ये दूसरी भी आपको चेक करवाता हूँ। आप देखें कितनी ज़्यादा इनमें प्ले है। तो इस प्ले को किस तरह से दूर करना है वो तमाम तरीक़ाकार जल्दी से हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। ये आप देख सकते हैं सबसे पहले हमारी जो ब्रेक पैड्स हैं उनकी प्ले को हम बंद करने की कोशिश करेंगे। इनकी प्ले को मुकम्मल तौर पर बंद करेंगे। कुछ जो हैं कारीगर हज़रात इनको सिलिकॉन वगैरह लगा देते हैं लेकिन सिलिकॉन की वजह से डिस्क जो है अपनी जगह प्रॉपर तौर पर एडजस्ट नहीं हो पाती, ब्रेक पैड्स अपनी जगह एडजस्ट नहीं हो पाते, बल्कि जहाँ सिलिकॉन चिपकी होती है रिवर्स होकर दोबारा वहाँ आ जाते हैं जिसकी वजह से ब्रेक पैडल जो है वो बहुत ज़्यादा नीचे चला जाता है और ब्रेक उस तरह की रिलायबल नहीं बनती। ये फ्रेंड्स सबसे पहले मैं आपको चेक करवाने की कोशिश करता हूँ कि हमने एक पुरानी जो है खाली प्लास्टिक की बोतल ली है। बोतल आप कोई भी ले सकते हैं, मिनरल वाटर वाली या इस तरह की कोई कोल्ड ड्रिंक वाली कोई भी बोतल ले सकते हैं। इस तरह से आपने इसकी छोटी छोटी बोतल को काट के इस तरह की स्ट्रिप्स बना लेनी है। ये आप देख सकते हैं तकरीबन 3 to 5 mm विड्थ की मैं इस तरह से स्ट्रिप्स बना लूँगा। तकरीबन 2 से 2.5 इंच इनकी लंबाई होगी। इस तरह से मैं बहुत सारी 5-6 जो है स्ट्रिप्स बना के इनको अपने पास रख लूँगा और फिर इनकी मदद से किस तरह से आपने जो हमारे ब्रेक कैलिपर हैं उनकी प्ले को ख़त्म करना है वो तरीक़ाकार आपके साथ शेयर करेंगे।
ये आप देख सकते हैं कि इस तरह से मैंने ये स्ट्रिप्स बना लिए हैं बहुत ही आसानी से, और बग़ैर 1 रुपया भी खर्च किए फ्रेंड्स हम जो ये प्रोसेस है इसको कंप्लीट करने वाले हैं। सिंपल आप घर पे एक 12 mm के स्पैनर और एक सीज़र और एक पुरानी बोतल की मदद से ये सारा काम कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं कि स्ट्रिप्स मैंने काट के रख लिए, और अभी आपको ये चेक करवाने की कोशिश करता हूँ कि ब्रेक पैड्स में हमने ये जो स्ट्रिप्स थी ये लगाने के बाद, फिटिंग वाली स्ट्रिप्स लगाने के बाद भी कितनी ज़्यादा प्ले हमें आ रही है। तो इस मकसद के लिए हमने क्या करना है, इस तरह से ट्यूब की जो रबर होती है इसका एक हमने पीस ले लेना है। इस पीस को लेने के बाद किस तरह से आपने इसको जो फिटिंग स्ट्रिप है इसके नीचे फिट करना है वो तमाम तरीक़ाकार भी आपके साथ जल्दी से शेयर करता हूँ। वैसे तो स्ट्रिप्स को हम थोड़ा ट्विस्ट वगैरह करें तो ये प्ले बंद हो जाएगी, लेकिन वो रिलायबल नहीं होगी और बाद में बहुत ज़्यादा शोर भी पैदा करने का बायस बनती है। तो हमने सिंपल इस तरह से रबर का एक पीस इसके नीचे लगा लिया है, और अभी हम प्ले दोबारा चेक करते हैं। ये आप देख सकते हैं कि इसको मैं फिट करने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन अभी भी माइनर प्ले है। तो मैं इस तरह करता हूँ कि नीचे वाली स्ट्रिप में तो एक रबर मैंने लगा लिया, इसी तरह जो ऊपर वाली स्ट्रिप है उसमें भी एक रबर लगा लूँगा, और लगाने के बाद फिर दोबारा चेक करते हैं। अगर इजीली फिट हो जाए तो ठीक है, नहीं तो हम एक रबर कम करके फिर इसको फिट कर लेंगे। ये इस तरह से मैंने दोनों रबर्स लगा के डिस्क को फिट करने की कोशिश की है। ट्राई करता हूँ कि ये फिट हो जाए, अगर फिट ना हो तो एक जो पीस है आपने वो कम कर लेना है। लेकिन हमारे इस केस में ये आप देख सकते हैं कि बहुत अच्छी तरह से ब्रेक पैड्स जो हैं फिट हो गए हैं, और बिल्कुल इनमें प्ले ख़त्म हो चुकी है। ये आप देख सकते हैं बहुत माशाल्लाह से प्यारी तरह से इनकी फिटिंग आई है, जैसा कि बिल्कुल एक न्यू ब्रांड न्यू गाड़ी होती है उसके कैलिपर्स और ब्रेक पैड्स की फिटिंग होती है। उसके बाद हमने इसका जो ये कैलिपर है, कैलिपर के जो प्ले है उसको हम किस तरह से ख़त्म करेंगे फ्रेंड्स, इंशाल्लाह नेक्स्ट जो पार्ट 2 आएगा उसमें हम वो तमाम तरीक़ाकार आपके साथ शेयर करेंगे। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि पार्ट 2 आप तक पहुंच सके। इसके साथ ही अल्लाह हाफ़िज़।